अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ चिकन मुमताज़ की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये किसी भी दावत में आप इसको बना सकती हैं। बहुत ही रिच होती है, बहुत ही क्रीमी होती है और हर कोई इसकी तारीफ़ करेगा। और इसमें बिल्कुल भी काजू, बादाम, खोपे का इस्तेमाल नहीं होता, फिर भी बहुत ही क्रीमी ये रेसिपी बनकर तैयार होती है। तो इसे आप नॉर्मल घर में भी बना सकती हैं और दावत पे तो इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। घर पे मौजूद मसालों से, घर पे मौजूद सामान से इस चिकन रेसिपी को हम बनाते हैं। तो इसके लिए एक हमने हैवी बॉटम पैन ले लिया है, उसमें मैंने अभी हाफ़ कप ऑयल डाला है। अभी ज़्यादा ऑयल नहीं डालेंगे क्योंकि हमें लास्ट में इसमें एक बघार और करना होता है जो कि हम बटर से करेंगे। और उसमें मैंने 300 ग्राम प्याज को मोटा मोटा कट कर लिया है और इसको हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। प्याज को बस हमें सॉफ्ट होने तक फ्राई करना है, इसका कलर चेंज नहीं करना। तो 3 से 4 मिनट में प्याज सॉफ्ट होना शुरू हो गई है। अब इसमें 300 ग्राम ही मैंने टमाटर डाल दिए हैं, ये भी मैंने रफली कट करे हैं और इसको भी हम 3 से 4 मिनट तक के लिए फ्राई करेंगे। अब मैंने यहाँ पर 6 हरी मिर्च ली हैं जिसको मैंने कट करके डाल दिया है। तो ये सारी चीज़ों को हम एक बार और मिक्स कर लेते हैं। अब प्याज, टमाटर, हरी मिर्च सॉफ्ट हो गई हैं तो हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को ठंडा करेंगे। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। अब ये प्याज टमाटर ठंडे हो गए हैं तो हमने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। इसको हम बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर आने देंगे, फिर इसको हम मिक्सर जार में डालकर बिना पानी का पेस्ट बना लेंगे। अब यहाँ पर एक प्लेट में मैंने थोड़े से गरम मसाले लिए हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें दालचीनी, जावित्री, हरी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च। जिस ऑयल में हमने प्याज और टमाटर को फ्राई करा था उसमें हमने थोड़ा सा ऑयल और डाल दिया है और ये जो भी हमने गरम मसाले दिखाए थे ये डाल देंगे। इसको 1 मिनट के लिए फ्राई करेंगे। अब यहाँ पे मैंने 1 केजी चिकन लिया है जिसको अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर लिया था। तो वो चिकन डालकर हाई फ्लेम पर इसको भूनेंगे। हमें यहाँ पर चिकन को बहुत अच्छी तरह से भूनना है। जितना चिकन को हम अच्छा भूनेंगे उतनी ही ये जो रेसिपी है ना अच्छी बनकर तैयार होगी। तो हाई फ्लेम पे इसको मैंने 3 से 4 मिनट के लिए भून लिया था। अब ये चिकन वाइट हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो 2 चम्मच यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है। तो मेरे पास ये थोड़ा इतना थिक नहीं था, पतला था, तो मैंने 3 चम्मच ये डाला है। तो लहसुन अदरक के पेस्ट के साथ हम चिकन को फिर 3 मिनट के लिए फ्राई करेंगे हाई फ्लेम पर। लहसुन अदरक की कच्ची महक ख़त्म हो गई है। अब इसमें हम पाउडर्ड मसाले डालते हैं। तो 1.5 टीस्पून डाला है धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून डाला है हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून डाला है ज़ीरे का पाउडर और यहाँ पर 1 टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने सॉल्ट डाला है। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। बस अब इतने ही मसाले जाएंगे। इसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं होता है, इसमें हरी मिर्च का ही इस्तेमाल होता है और ब्लैक पेपर का इस्तेमाल होगा। अभी मैंने काली मिर्च का पाउडर नहीं डाला है क्योंकि इस टाइम पे काली मिर्च का पाउडर डाल के फ्राई करने से ना मुझे लगता है ग्रेवी काली हो जाती है। तो इसको हम अच्छी तरह से फ्राई कर चुके थे। अब मैंने यहाँ पर 1 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डाला है। इसको डालकर बस हल्का सा ही मिक्स करेंगे और अब जो हमने पेस्ट तैयार करा था टमाटर प्याज का, वो पेस्ट इसमें डाल देंगे और इसको हमें फ्राई करना है अच्छी तरह से जब तक कि जो टमाटर और प्याज का मसाला भुन नहीं जाता और तेल अलग नहीं हो जाता। गैस की फ्लेम को हाई रखना है क्योंकि टमाटर और प्याज पहले ही कुक हो चुके थे। तो बस 3 से 4 मिनट में ये भुनना शुरू हो जाएगा, इससे तेल अलग होना शुरू हो जाएगा। तो देखिए अब मसाले की क्वांटिटी कम दिख रही होगी, इसका मतलब ये है टमाटर और प्याज का पेस्ट अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें हम दही डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर 120 ग्राम दही का इस्तेमाल करा है। दही हमें फ्रेश डालना है, खट्टा दही का इस्तेमाल नहीं करना। दही डालकर इसको हम अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक कि दही बिल्कुल खुश्क नहीं हो जाता और तेल अलग नहीं हो जाता। तो दही डालकर हम इसको चलाते रहेंगे वरना दही के साथ जलने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो अब दही भी अच्छी तरह से भुन गया है और मसाला भी एकदम तेल अलग हो गया है। अब इसमें हम क्रीम डालेंगे। तो इस ग्रेवी में जो असल टेस्ट आता है वो प्याज टमाटर और इस क्रीम की वजह से आता है। क्रीम डालकर भी हम इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे जब तक क्रीम बिल्कुल अच्छी तरह से मसाले में मिल नहीं जाती। तो 3 मिनट में ये भी अच्छी तरह से फ्राई हो गई थी और मसाला बहुत अच्छी तरह से तैयार हो गया था। अब हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाला है, बस इसे हल्का सा मिक्स करेंगे और अब इसमें हम थोड़ी सी ग्रेवी रखेंगे तो यहाँ पर पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो हाफ़ कप पानी डालेंगे। बहुत ज़्यादा इसमें ग्रेवी नहीं रखी जाएगी, बस थोड़ी ही ग्रेवी रखनी है। तो हाफ़ कप पानी डालकर इसको ढककर कुक करेंगे। तो इससे क्या होगा, चिकन में जो थोड़ी सी गुंजाइश रह गई है तो वो चिकन भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा।
अब इसको मीडियम फ्लेम पर ढक के कुक करेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। बस इतनी ही इसमें चिकन में गुंजाइश थी, तो 2 से 3 मिनट में ही चिकन अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा। 2 से 3 मिनट के बाद गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और यहाँ पर ढक्कन खोलकर दिखाते हैं तो चिकन मुमताज़ बिल्कुल तैयार है। इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और लुक भी इसका बहुत अच्छा है। अब लास्ट में एक इसमें स्पेशल तड़का दिया जाता है जिसे हम बटर में लगाते हैं। तो यहाँ पर 2 टीस्पून मैंने बटर लिया है और 2 टीस्पून ही घी लिया है। उसमें 5 से 6 हरी मिर्चों को डालकर फ्राई करेंगे। पहले पैन में हमने घी और बटर को गर्म कर लिया है, उसमें ये 5 से 6 हरी मिर्चें डाल दी हैं और इसको लो फ्लेम पर चलाएंगे जिससे कि थोड़ी जो हरी मिर्चें हैं वो फ्राई हो जाएं। बस ये घी और बटर का बघार हम इस चिकन के ऊपर लगा देंगे। तो ये बघार ही इस रेसिपी की स्पेशलिटी है। तो ये बघार करने से इसका एकदम लुक भी चेंज हो जाएगा और टेस्ट भी बिल्कुल चेंज हो जाता है। तो इस तरह से तैयार होती है बहुत आसान सी चिकन मुमताज़ की रेसिपी। टेस्ट में भी बहुत अच्छी होती है और घर के ही रखे सामान से ये बनती है। तो किसी भी दावत पे आप इस रेसिपी और इसको सर्व करिएगा तंदूरी रोटी, नान के साथ या फिर लच्छा पराठे के साथ। तो इसके साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार ये रेसिपी, बहुत ही मज़े की इंशाल्लाह बनकर तैयार होती है। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।